हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। जय माता जी, जय सोमनाथ, जय माँ मोगल। आज मैं बना रही हूँ प्रज्वल के लिए कौड़िया दूध। उसको खांसी है, बहुत कफ हो गया है, तो मुझको भी हो गया है। तो आज मैं कौड़िया दूध बना रही हूँ, तो उसकी रेसिपी दिखाती हूँ आज आपको। वो है अभी इसको बोलते हैं देसी इलाज। इसमें कौड़िया होता है मिट्टी का, और दिखाती हूँ। ऐसा वाला कौड़िया होता है, इसको कौड़िया बोलते हैं। और उसमें हम अजमा डालते हैं, ये है अजमा। और फिर उसमें हल्दी डालते हैं थोड़ी सी, 1 चम्मच। फिर से थोड़ा गरम करना है कौड़िए को। ये गरम हो रहा है, अभी गया है। अभी ये गर्म हो गया है, तो इसको भी हम एक पतीला लेंगे और इस पतीले में से इसको रखेंगे। इसको पतीले में रखने के बाद इसमें थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे। अजवाइन के बाद उसमें 1 चमची हल्दी, इसको थोड़ा अजवाइन को सेक लेते हैं इसमें ही। अभी इसमें हल्दी डालेंगे, इतनी डालेंगे। इसको भी थोड़ा सा हिलाएंगे। फिर अभी इसको इसमें दूध डालेंगे। फिर इसको ढक लेंगे। देखो, हमारा कौड़िया दूध बनके रेडी हो गया। अब इसको हम कौड़िए को निकाल लेंगे। देखो, हमारा कौड़िया दूध बनके रेडी हो गया है। तो बन जाए बाद में थोड़ा सा 1 चुटकी भर उसमें नमक डाल दो, तो रेडी है। अभी प्रज्वल दूध पिएगा। देख, मम्मी पिए पहला जो। ચાક તો મસ્ત છે. આ બેયને પીવાનું છે. જો પ્રજ્વલ પીવે છે. કેવું છે? મસ્ત છે. આમ તો કર, મસ્ત મસ્ત. મમ્મીએ પીધું હો ભાઈ. पुराना कफ निकलता है और सही करता है। तो आप भी ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा मेरा ये कौड़िया दूध। तो आपको भी ठीक हुआ या नहीं हुआ है। तो ये लगातार 1 हफ्ते तक कीजिए, तो ही ये कफ, सर्दी और बुखार सब निकलेगा। और हाँ, बस आज का वीडियो यहीं तक है, और फिर किसी और ब्लॉग में मिलते हैं। तब तक के लिए अपने आसपास स्वच्छता रखिए, और आप भी स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। तब तक के लिए टाटा। जय माता जी, जय सोमनाथ, जय माँ मोगल।